हेलो गाइस, होप यू ऑल आर डूइंग वेल। आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ बॉडी नॉइजेस एंड साउंड्स की वीडियो, जिनके इंग्लिश मीनिंग कुछ ही लोग जानते होंगे। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। स्नॉर का मतलब होता है खर्राटे लेना। बर्प का मीनिंग होता है डकार लेना। स्नॉट नाक के माध्यम से तेजी से सांस लेना, खासकर ये दिखाने के लिए कि आप किसी से नाराज हैं। हिकअप यानी हिचकी। स्नफल तेजी से नाक से सांस लेना जुकाम के समय। यॉन उबासी लेना। साह का मतलब होता है लंबी सांस भरना। स्निफ का मतलब होता है सूंघना। ग्राउल टमी और टमी गर्गल पेट में गुड़गुड़ाहट। शाउट चिल्लाना। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करना।